Good morning, students. Let's we do the very important question on ITC, that is Input Tax Credit. This question was asked in 2019. So let's we understand the question first. Mrs. Radhika registered in the state of Gujarat. So Radhika कहाँ से हैं? गुजरात से हैं. Provide the following detail for the month of February. February का दिया detail. We have to find out net tax liability for the month of February. Excess credit of IGST to be set up against the CGST and SGST, जो हम लोग करते ही हैं. In the ratio of 30-70. लेकिन यहाँ पे कितना करना है? 30-70 में adjust करना है. So let's see question. Closing balance in the electronic credit ledger as on 1st April 2022. कितना दिया? 57,000. C में नहीं है, S में भी नहीं है. Now क्वेश्चन, सोल गोस टू एट द रेट ऑफ 12% टू रानी इन मैसूर. कितने का? 15,000. सोल गोस टू एट द रेट ऑफ 18% धनिश इन हैदराबाद. हाउ मच? 20,000. सोल गोस टू 28% टू मयूर इन राजकोट. कितना? 40,000. सोल गोस टू एट द रेट ऑफ 5% टू धवल इन भावनगर. कितना? 55,000. सो ये हमने बेचा है. Now, purchase goods at the rate of 5% GST from Surat, 79,000. उसके ऊपर अब purchase goods at the rate of 28% GST from Meerut, कितना? 68,000. Provided service 18% GST to Rohan in Lucknow, 87,000. Provided service at the rate of 28% GST to Darshana in Wapi, 96,000. Provided service at the rate of 5% GST to Rati in Ahmedabad, 64,000. Provide service to at 12% GST to Manish in Mathura, 56,000. Available service to at 12% GST from Agra, 23,000. हम लोगों ने सर्विस लिया 23,000 from Agra. Available service at 18% GST from Vadodara, 19,000. So this service you are taken. Okay. After that, let's we do the table number 1. In this case, we will do the 3 table. First, we will find out the calculation of the tax liability. अपने को कितना भरना है? That we will find out first. After that, अपने को कितना credit available है? That we have to find out. And after that, we will do the adjustment of table. So first, soul goes to Mysore, to Rani, at a 12%. Okay? So 12 Mysore. And Radhika from Gujarat. So that's the house of the out of the state of the Gujarat. So we'll charge the I. So 12% on how much amount? 15,000. We got 1,800 and C mein kuch nahi, S mein kuch nahi. After that, soul goes to 18% Danish, Hyderabad. Again outside the Gujarat. So again 18% on 20,000. We got the 3,600. Yahan pe dash, wahan pe dash. Soul goes to 28%. To Mayur in Rajkot. So that's within the Gujarat. So we'll charge C and S. So we got 5,600. So dono ko aadha diya, 14% C and 40% S. Ye 28% hai, uska aadha diya. So it goes to 5% to Dhawal and Bhavnagar. So dono ko aadha aadha. 1,375. 5 ka aadha, 2.5 on 50,000. So in this way we calculate C and S. After that, provided service 18% Rohan Lucknow. So that will charge I because that is outside the Gujarat. So 18% on 87,000, 15,660. Okay. Again provided service 28% Wapi. That's within the Gujarat. So Ada C and Ada S. So 28% Ada, 14%. 40% 13,440 and 13% 440. 28. So 14% 96,000. That much amount we got. Provided service 5% GST Rati in Ahmedabad. So that's within the Gujarat. So 2.5 CO
एंड 2.5 स्टेट को. सो दोनों को आधा आधा वहाँ पे दिए हैं. ओके, प्रोवाइडेड सर्विस 12% जस्ट टू मनीष इन मथुरा. सो दैट इज आउटसाइड गुजरात. सो वी प्रोवाइड आई 67520. वी गॉट 12% ऑन 56,000 6720. सो इन दिस वे वी हैव गिवन सर्विस एंड गोज टू द अदर पार्टी. सो हाउ मच हियर वी आर गोइंग टू पे 27,270. हियर 22,015. हियर ऑल्सो 22,015. दिस इज अवर लायबिलिटी. ओके, नाउ वी विल सी द सेकंड टेबल वेयर वी विल गेट द टैक्स क्रेडिट अवेलेबल. अपने को कितना टैक्स क्रेडिट वो अपने को देखना है. ओके, फर्स्ट परचेज गुड्स 28% फ्रॉम मेरिट. सो दैट इज आउटसाइड द गुजरात. सो वी गॉट 19040. दैट 28% ऑन 68,000. सो सी में डैश, एस में डैश. आफ्टर दैट परचेज गुड्स 5% सूरत. सो दैट विद इन द गुजरात. सो आधा आधा. सो वी गॉट 19721972. आफ्टर दैट अवेल सर्विस 12% जीएसटी. वी हैव टेकन सर्विस आगरा. सो डायर आगरा आउट ऑफ द गुजरात. सो आई 2760. सो नील आय नील. आफ्टर अवेल सर्विस 18% जीएसटी फ्रॉम ओदोदोरा 19% 19,000. सो 1710 170. दैट विद इन द गुजरात. सो वी गॉट टैक्स अवेलेबल क्रेडिट 21,800 3685. इतना हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं अगेंस्ट द टैक्स लाइबिलिटी. नाउ वी विल सी द नेक्स्ट टेबल. वी विल सी द नेक्स्ट टेबल, थर्ड टेबल. ओके, सो दिस वन टेबल कैलकुलेशन ऑफ नेक्स्ट टैक्स लाइबिलिटी. अपने को कितना भरने का है दैट विल फाइंड आउट. सो टैक्स वाला अपने कितना भरना था. टेबल नंबर वन 27,780 22,015 22,015. एंड क्लोजिंग बैलेंस इन इलेक्ट्रॉनिक क्रेडिट लेजर अपने पास कितना था 57,000. ओके, एंड सो हाउ मच अवेलेबल नाउ 57,000 माइनस 27,780. हाउ मच यू गॉट 21,800. सो एक्सेस क्रेडिट अवेलेबल कितना 51,020. सो दिस 21,800 प्लस 57,000 माइनस 27,780 ये अपने पास अवेलेबल था. दिस करंट ईयर वी हैव टू गेट द क्रेडिट लाइबिलिटी फ्रॉम द गवर्नमेंट. सो 21,000 दोनों का टोटल माइनस 27,780. स्टिल वी हैव टू गो 51,020. नाउ दिस 51,020 वी कैन एडजस्ट अगेन द आई एंड सी इन द रेशियो ऑफ 30:70 विच इज गिवन इन द एडजस्टमेंट विच इज गिवन द क्वेश्चन. सो 30 और 70 में बांट दिया सी को एंड एस को. सो कितना मिला 15,306 35,714. नाउ वील डू द यहाँ पे नील हो गया. सो वील माइनस 22,015 माइनस 15,306 विल गेट 76,709. एंड ऑफ दैट 22,015 माइनस 35,740 माइनस 13,699. ओके, सो यहाँ पे इतना आपको लेना है. ओके, सो दिस 3685 फ्रॉम द टेबल नंबर टू इतना आपने को लेना था 3685 3685. तो उतना भी वो भी ले लिया. तो 3685 माइनस फ्रॉम 6709 वी गॉट 3024 एंड 3685 माइनस माइनस बिकम प्लस. सो दैट बिकम 17,384. अपने को स्टिल वी हैव टू टेक द क्रेडिट लाइबिलिटी 17,384. तो यहाँ पे अपने को पेमेंट करना है अंडर द S3024. सो इन दिस वे वी विल फाइंड आउट ऑलवेज द हाउ मच वी पे द लाइबिलिटी और हाउ मच क्रेडिट अवेलेबल टू अस. सो टेबल नंबर वन हाउ मच यू हैव टू पे, टेबल नंबर टू हाउ मच यू हैव टू रिसीव एंड टेबल नंबर थ्री एडजस्टमेंट रिसीव एंड पे एंड वॉट एवर द बैलेंस अवेलेबल टू अस. सो प्रैक्टिस दिस सम. दिस सम इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. प्रैक्टिस अगेन एंड अगेन सो यू कैन स्कोर 100 आउट ऑफ 100% इन दिस चैप्टर. ऑल द बेस्ट फॉर यूर एग्जाम.